Okay, so in previous lecture we will discuss about the relative atomic mass RAM, atomic mass unit AMU, and gram atomic mass GAM, and similarly for what molecule also gram molecular mass. So see, what is the relation? What is this RAM? What is this AMU? What is this GAM? मैंने इसको अच्छे से explain किया था आपको previous lecture में, right? Concept was clear. देखिए, yes sir. मैं थोड़ा सा एक conclusion बताता इसमें. What is this gram atomic mass? थोड़ा सा वहाँ पे क्योंकि बीच में disconnect हो गया था last lecture, right ना? तो यहाँ पे थोड़ा सा concentrate करते हैं. GAM, gram atomic mass. So as I told you, when atomic mass expressed in gram is called what? Gram atomic mass, right? It is also defined as, मैं यहाँ पे लिख के देता हूँ, atomic mass atomic mass of an element expressed in gram is called gram atomic mass. Is it clear? Of the element element, ठीक है. अब जरा देखो यहाँ पे, और this is important part, just a minute. Okay, this important part. It is also defined as, ये सबसे important है, यहाँ पे इसको जरा सा concentrate करो. It is also defined as mass of 6.02 into 10 raised to 23 atoms. और ये कहां से आया? That is what? Mole. Or this is also defined as, it is also defined as mass of 1 mole, mass of 1 mole atoms. ये बहुत important part है, यहाँ पे जरा देख लेना. चल example देखते हैं. See this example, then you can understand better. Example, suppose if I'm taking the example of sodium element Na, sodium atom, clear? Now in sodium atom, see this. In sodium atom, mass of one atom Na atom is equal to what? 23 AMU, atomic mass unit, or is you kehte unified mass. And when I'm writing here, ध्यान से मेरी बात को समझना. 23 इंटू क्या 23 AMU लिख देते हैं यहाँ पे, AMU इंटू 6.02 इंटू 10 रेस टू 23 एटम्स. This is the mass of one atom. So what is the mass of the 6.02 into 10 raised to 23 atoms? You multiply it, right? Is equal to 23 into 1 AMU is equal to क्या होता है? आपको बताया था मैंने 1.66 into 10 raised to -24 gram.
इंटू 6.02 इंटू 10^23 इज इक्वल टू, इट बिकम व्हाट, 23 ग्राम। यही सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है, यहाँ पे कंफ्यूज मत होना आप, राइट? आर यू गेटिंग माय पॉइंट? इसके पीछे का लॉजिक ये है, यहाँ पे थोड़ा सा एक नोट लिख लेते हैं हम लोग, तो आपका कंफ्यूजन और क्लियर हो जाएगा। सिंस 1.66 इंटू 10^-24 इंटू 6.02 इंटू 10^23 अप्रोक्सीमेट इक्वल टू आट 1। इसको मैंने 1 कंसीडर कर लिया बेटा, यहाँ पे ये पार्ट इसको मल्टीप्लाई किया, ये हो गया। आपको समझ में आया क्या कि अगर 1 एटम का मास हम निकाल रहे हैं, देन इट विल इट बिकम व्हाट, 23 amu एटॉमिक मास यूनिट। बट इफ आई एम फाइंड आउट द 1 मोल ऑफ एटम, देन इट विल बिकम व्हाट, 23 ग्राम। आर यू गेटिंग माय पॉइंट? मास ऑफ 1 सोडियम एटम इज 23 amu एंड मास ऑफ 1 मोल ऑफ सोडियम एटम इज व्हाट, 23 ग्राम। आर यू गेटिंग माय पॉइंट? यस सर। Yes, sir. Yes. Someone is new here. Ajit. This is your first lecture, brother? Not replying. Dipesh, you understood? Yes, sir. Sir? Very good. Very good. Siddhant. Okay. Chaliye, next one. अब जरा देखो इसी को मैं और अच्छे तरीके से फॉर्मेटिंग करता हूं, यहाँ पे आपका कॉन्सेप्ट और क्लियर होगा, ठीक है? सी, इफ आई एम राइटिंग हियर एलिमेंट, हियर आई एम राइटिंग दिस आर ए एम, नाउ यू नो दैट व्हाट इज आर ए एम, रिलेटिव एटॉमिक मास, ठीक है? हियर आई एम राइटिंग दिस व्हाट, एटॉमिक मास। And here I'm writing this what, gram atomic mass. Gram atomic mass. Okay, orbit. चलिए यहाँ पे हम ले लेते कुछ element. For example, if I'm taking here nitrogen, एक noble gas ले लेता हूँ, helium and carbon. Very simple. Now what is this? Nitrogen. Here is what, 14, here is what, 4, and here is what, 12. Same, यहाँ पे अगर हम लोग देखेंगे यहाँ पे relative mass के बाद atomic mass, तो we will get in this what, amu, 14 amu. Here is what, 4 amu. Here is what, 12 amu. But when I'm going to find out the gram atomic mass, then we get what, 14 gram. 14 ग्राम, हियर इज व्हाट, 4 ग्राम, हियर इज व्हाट, 12 ग्राम। क्लियर है? एटॉमिक मास इन एएमयू मींस व्हाट, दिस इज द मास ऑफ 1 एटम एंड हियर इज व्हाट, मास ऑफ 1 मोल। इज इट क्लियर? मास ऑफ 1 मोल, मास ऑफ 1 एटम, ये थोड़ा सा कंफ्यूजन अपना दूर कर लो। व्हेन आई एम राइटिंग दिस एएमयू मींस व्हाट, दैट इज फॉर 1 एटम, हियर इज फॉर व्हाट, 1 मोल ऑफ एटम्स। इज इट क्लियर? ये कैसे आया आपको? मैंने आपको मैंने बताया था 1 amu इक्वल टू क्या था वहां पे, ये वैल्यू कैसे आई यहाँ पे, कैसे 1 आया यहाँ पे, ये दिस पार्ट, इसको मैंने आपको लास्ट टाइम बताया था कि 1 amu इक्वल टू व्हाट, 1 amu जो न्यू ज्वाइन किए उनके लिए, 1 amu इक्वल टू व्हाट, 1 अपॉन 12 इनटू मास ऑफ 1 कार्बन 12 एटम। इज इट राइट? यही था ना अपना पास एटम, एंड दैट विल बी इक्वल टू व्हाट, 1.66 इनटू 10^-24 ग्राम। ये इसको केजी में लिखेंगे, समवेयर इट इज रिटन इन केजी, 1.66 इनटू 10^-27 केजी। इज इट क्लियर? तो ये इंपॉर्टेंट पार्ट है। तो यहाँ पे मैंने आपको कैलकुलेशन बताया बेटा, यहाँ पे कि 1 एटम ऑफ सोडियम मास इज व्हाट, 23 एमयू। 1 मोल मतलब क्या करेंगे, 6.022 को हम लोग मल्टीप्लाई कर देंगे, सिर्फ 6.022 इनटू 10^23 को मल्टीप्लाई कर दिया। एमयू को ग्राम में कन्वर्ट करेंगे तो क्या करेंगे हम लोग, इसको मल्टीप्लाई कर देंगे किससे, 1.66 इनटू 10^23 से 24 से, तो इसको मल्टीप्लाई कर दिया हमने,
और ये वैल्यू जो होती है इसका जो मल्टीप्लीकेशन है यहाँ पे हमने लिखा है अप्रोक्सिमेटली वन, तो वन से मल्टीप्लाई करते दैट बिकम व्हाट 23 ग्राम। अभी आपको कंफ्यूजन नहीं है, दूर हो गया सब कॉन्सेप्ट, क्लियर व्हाट इज दिस एएमयू एंड व्हाट इज दिस ग्राम एटॉमिक मास, ठीक है। सिमिलरली वी कैन डिस्कस अबाउट द ग्राम मॉलिक्यूलर मास। नाउ लुक एट हियर, नाउ आई एम गोइंग टू एक्सप्लेन दिस ग्राम मॉलिक्यूलर मास, फर्स्ट यू नोट डाउन दिस पार्ट, आफ्टर दैट आई विल गो फॉर द ग्राम मॉलिक्यूलर मास। Note down, otherwise take the screenshot, then I will go for the gram molecular mass. Done. Very good. Now, gram molecular mass, okay, important part. Gram molecular mass. इसको कैसे हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं, ग्राम मॉलिक्यूलर मास को हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं GMM, ओके, GMM। अब जरा देखना यहाँ पे बेटा मैं क्या बताने वाला हूँ, जैसे मैंने एटम को किया था ग्राम एटॉमिक मास को डिफाइन, वैसे यहाँ पे ही करते हैं, ठीक है। क्या होगा इसका डेफिनेशन, द molecular mass of substance expressed in gram is called the ग्राम मॉलिक्यूलर मास, ग्राम मॉलिक्यूलर मास ऑफ द सब्सटेंस। ओके, या फिर इसी को कैसे कह सकते हैं, और इट इज आल्सो डिफाइंड एज defined as mass of 6.02 into 10 raised to 23, मैंने यहाँ पे 22 को 2 लिख दिया, यहाँ पे लिख सकते हैं, नो प्रॉब्लम, into 23 molecule, और यहाँ पे it is also defined as mass of 1 mole molecules, yes, right, mass of 1 mole molecules, and 1 mole is equal to what, 6.022 into 10 raised to 23। चलिए example देखते हैं, example देखते हैं बेटा यहां पे, for example ठीक है, ओके, सपोज इफ आई एम टेकिंग हियर ऑक्सीजन मॉलिक्यूल, ठीक है, सो मॉलिक्यूलर मास ऑफ O2 is equal to 16। एक एटम का होता है बेटा 16 ना, यहाँ पे कितने 2 है ना, 1 ऑक्सीजन इज इक्वल टू 16 होता है 32, यस 32, सो मॉलिक्यूलर मास ऑफ O2 मॉलिक्यूल इज इक्वल टू व्हाट, मास ऑफ O2 मॉलिक्यूल, यही तो होगा, ओके, तो मास ऑफ O2 मॉलिक्यूल इज इक्वल टू व्हाट, 2 इनटू
मास ऑफ वन ऑक्सीजन एटम. पूरा क्लियरली मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ, कोई भी कंफ्यूजन की दिक्कत नहीं होगी आपको. सो टू इंटू इसका कितना होता है बेटा 16, दैट बिकम व्हाट 32 AMU. ये मतलब क्या हो गया, फॉर वन मॉलिक्यूल. एंड इफ आई एम गोइंग टू फाइंड आउट द मॉलिक्यूलर मास इन ग्राम, मीन्स फॉर वन मोल, देन वी हैव टू मल्टीप्लाई बाई दिस वन. आर गेटिंग माई पॉइंट बेटा? ये वन मॉलिक्यूल का मास है, अगर वन मोल का मास चाहिए तो हमें इसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा. चलिए करते हैं. सो वी कैन राइट हियर ग्राम मॉलिक्यूलर मास इज इक्वल टू मास ऑफ 6.022 इंटू 10^23 O2 मॉलिक्यूल, राइट? इसका मतलब क्या हो गया कि इसका मास कितना आ जाएगा, इसका कैलकुलेशन पार्ट कैसे करेंगे हम लोग, इज इक्वल टू हियर इट बिकम व्हाट 32 क्या है यहां पे एमयू है, ये लिख के रखो AMU, एटॉमिक मास यूनिट, इंटू 6.022 इंटू 10^23. क्लियर है? अब देखो यहाँ पे इसका मतलब क्या हो गया कि अब इस AMU को अगर ग्राम में कन्वर्ट करेंगे तो क्या करना पड़ेगा अपने को, when I'm going to convert this AMU into gram, then we have to multiply by what? 1.66 into 10^-20. Yes, very good. 1.66 into 10^24. So we have to multiply it. So what we'll get here, beta? 32 into 1.66 into 10^-24 gram into 6.022 into 10^23, and this value is what, approximately 1. Therefore we can write here 32 gram. I hope understood this part. Yes sir. Sure. Yes. Yes. अभी इसमें किसी को कंफ्यूजन नहीं होना बेटा, जहां पे वन एटम आ गया ना या वन मॉलिक्यूल आ गया वहां पे क्या यूज करते हैं हम लोग, एमयू. जहां पे वन मोल आ गया वहां पे क्या यूज करेंगे हम लोग, ग्राम. समझ में आ रहा है? ग्राम एटॉमिक मास, ग्राम मॉलिक्यूलर मास, राइट? एंड ग्राम मतलब क्या हो गया वहां पे, वन मोल का मास, दैट इज व्हाट 6.022 × 10^23 नंबर ऑफ एंटिटीज. इट कैन बी एटम, इट कैन बी मॉलिक्यूल, इट कैन बी इलेक्ट्रॉन, इट कैन बी आयन, एक्सेट्रा. ठीक है, चलिए एक क्वेश्चन इससे रिलेटेड करते हैं हम लोग, देन अवर कॉन्सेप्ट विल बी क्लियर. एक क्वेश्चन करते हैं इससे रिलेटेड. यू नोट ऑन दिस पार्ट? यस. चलिए एक छोटा सा प्यारा सा क्वेश्चन मैं यहाँ पे पूछता हूँ, जरा ध्यान देना यहाँ पे कैसे है क्वेश्चन. इफ आई एम आस्किंग हियर how many atoms of oxygen present in 32 gram of O2. Can you solve this? 2 × 6.022 × 10^23. Yes. Someone else? Koi aur? देखिए बेटा यहाँ पे जरा देखो यहाँ पे क्वेश्चन कैसे सॉल्व करना है आपको. 32 ग्राम ऑफ O2 मॉलिक्यूल, उसमें पूछ क्या रहे बेटा, हाउ मेनी एटम्स ऑफ ऑक्सीजन. तो यहाँ पे मॉलिक्यूल दिया है, देखो 32 ग्राम दिया है. 32 ग्राम मीन्स वॉट? This is the mass of 6.022 × 10^23 molecules, right? So since 32 grams of O2 containing
6.022 into 10 raised to 23 O2 molecules. Got it? 32 ग्राम अगर मैंने लिया बेटा यहाँ पे तो कितने मॉलिक्यूल्स आ रहे हैं इसमें? That will be what? 6.022 into 10 raised to 23. But यहाँ पे पूछ क्या रहा है? Atoms. और एक मॉलिक्यूल में कितने एटम्स हैं? दो. आपको दिख रहा है ना O2. यहाँ पे एटम्स पूछ रहे बेटा, यहाँ पे मॉलिक्यूल्स का दिया है तो what will write here? Therefore, क्या लिखेंगे इसमें? नंबर ऑफ एटम्स, नंबर ऑफ ऑक्सीजन एटम्स इन 32 ग्राम ऑफ O2 इज इक्वल टू 2 इंटू 6.022 इंटू 10 रेज़ टू 23. क्या इतनी बात आपको समझ में आई ये बेटा? ऑल ऑफ यू अंडरस्टूड? यस सर. कोई ऐसा जिसको नहीं समझ में आया, मैं फिर से एक्सप्लेन करता हूँ इसको और बेटर तरीके से. All of you got it? Yes. चलिए सुचिता. ओके बेटा, वेरी गुड. तो चलिए ये कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो. अब एक क्वेश्चन देखो यहाँ से रिलेटेड, थोड़ा सा और क्वेश्चन देता हूँ. सी दिस क्वेश्चन, क्या है? कैलकुलेट नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स. All of you try yourself on. Calculate number of molecules and number of oxygen atoms in 53 ग्राम ऑफ सोडियम कार्बोनेट. सी, कैलकुलेट नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स एंड नंबर ऑफ ऑक्सीजन एटम्स इन 53 ग्राम ऑफ सोडियम कार्बोनेट. ऑल ऑफ यू ट्राई. चलिए एक हेल्प मैं आपको कर देता हूं. सोडियम इज इक्वल टू आर 23 एटॉमिक मास, एटॉमिक मास. कार्बन इज इक्वल टू 12, ऑक्सीजन इज इक्वल टू 16. ये नॉर्मली आपको पता रहना चाहिए या फिर दिया भी रहेगा. चलिए अब आप जरा कैलकुलेट करो सोच समझ के कैसे करना है क्या करना है. चलिए Take your own time and try to solve yourself. पहले आपको क्या बताना है यहाँ पे? Number of molecules. After that you have to find out this number of oxygen atom in 53 gram of sodium carbonate. क्या question आपको समझ में आया? All of you got this question बेटा? यहाँ पे देखो sodium carbonate का mass दिया है 53 gram. इतने mass में कितने मॉलिक्यूल ऑफ सोडियम कार्बोनेट होंगे प्लस उस मॉलिक्यूल में ऑक्सीजन के कितने एटम्स होंगे? क्लियर है? चलिए बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन है, जरा ट्राई करो आप. Once you got it, please inform to me. Got it, sir. Chat box में आप मैसेज करो, सबको ट्राई करना एक बार. All of you try.
नो सिद्धांत, आई डोंट थिंक इट इज राइट. मॉलिक्यूल चलिए चेक करते हैं, फिर से एक बार रीचेक करो बेटा. Find out. Yes. Yes, sir. Got it. Sir, chat box में डाला ना गलत. अच्छा आपने डाला. हाँ. पता नहीं देखा मैंने. ठीक है. आपको तो नहीं आया सिद्धांत का आया आपको. ठीक है चलिए देखते हैं. चलो बाकी ने ट्राई किया बेटा. आपका नाम क्या है? ये साइंस एकेडमी करके आया होगा ना बेटा. आप उधर ही देखा मैंने. अच्छा ठीक ठीक है चेक कर. ओके नो इशू. आई विल चेक इट. आई विल चेक. ओके चलिए बेटा यहाँ पे देखो मैं एक बार सॉल्व करता हूँ. जरा देखो आप मैच करो, आपने जो कैलकुलेशन किया होगा जरा उसको मैच करो. राइट है कि नहीं? सबसे पहले क्या करना पड़ेगा अपने को, सोडियम कार्बोनेट का मॉलिक्यूलर मास निकालना पड़ेगा अपने को. ठीक है, ये एक मॉलिक्यूल है, इसका मास निकालना पड़ेगा. कितना मास है टोटल इसका? ठीक है देखो, तो फर्स्ट ऑफ ऑल वी फाइंड आउट द मॉलिक्यूलर मास. यहाँ पे मैं नॉर्मली मॉलिक्यूलर मास लिख रहा हूँ, मतलब ग्राम मॉलिक्यूलर मास की बात कर रहा हूँ मैं, वन मोल की. ठीक है यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या है इसका, सोडियम कार्बन एंड ऑक्सीजन. चलिए कितने सोडियम आते हैं, टू. सो वन सोडियम का मास 23, तो टू का कितना होगा, 2 × 23 प्लस वन कार्बन ईयर. यस यस दीपेश, व्हाट हैपेंड? नो सर. हाँ ओके नो प्रॉब्लम, माइक म्यूट कर लो बेटा. तो 2 × 23 कार्बन इज व्हाट, 12. एक ही कार्बन है यहाँ पे, 12 रख दिया हमने बेटा. प्लस 3 × देखो 3 एटम्स हैं यहाँ पे, और कितना मास होता है एक का, 16. ये हो गया टोटल, ऐड कर लेते हैं इसको, तो कितना हो जाएगा इसका, 106. यस 6 प्लस 12 प्लस 106. That become what, 106 gram. इतनी बात क्लियर हो गई? ठीक है. अब देखो जरा सा इस पे लॉजिक लगाते हैं यहाँ पे. अगर मैं यहाँ पे क्वेश्चन क्या है, कैलकुलेट द नंबर ऑफ मॉलिक्यूल. देखो कितना इजी हो जाएगा कैलकुलेशन. जरा सा देखो जहां पे भी मोल कॉन्सेप्ट की बातें होती है, ये सब चीजें है ना, यहाँ पे थोड़ा सा आपको लॉजिक लगाना है यहाँ पे, और आपको न्यूमेरिकल अच्छे से आ जाएगा, फटाक से आ जाएगा. They're asking what? Calculate the number of molecules. पहले एक बार molecules find out करते, फिर atom की, oxygen atom की बात करेंगे. Number of molecules in 53 gram of sodium carbonate. तो बेटा मुझे बताओ कि 106 gram अगर मैंने ले लिया sodium carbonate, तो इसमें कितने molecule आएंगे? If I'm taking 106, no. Just listen to me. मैंने अभी बाहर ही ऊपर ही आपको कैलकुलेट करके दिखाया मैंने कि अगर 32, बहुत ध्यान से देखना है यहाँ पे, अगर मैंने 32 ग्राम ले लिया तो उसमें ऑक्सीजन के कितने मॉलिक्यूल आ रहे हैं, 6.022 × 10²³, यही तो आ रहा है ना बेटा. किसी भी मॉलिक्यूल में उसका जो ग्राम मॉलिक्यूलर मास होता है वो किसके इक्वल होगा, वन मोल के मास के इक्वल होगा. क्या आपको समझ में आ रही चीजें? देखो यहाँ पे मैं फिर से बताता हूँ, मैं अगर मैंने यहां पे पूछा 106 ग्राम
ऑफ सोडियम कार्बोनेट कंटेनिंग मॉलिक्यूल. आप बताओ कितने मॉलिक्यूल्स आएंगे 106 ग्राम में? 1.5. कैसे कर रहे हो आप लोग? पर किसके मॉलिक्यूल? ऑक्सीजन के ना. टोटल मॉलिक्यूल में पूछ रहा बेटा, टोटल मॉलिक्यूल. ये एक सोडियम कार्बोनेट का मॉलिक्यूल में डायरेक्टली पूछ रहा हूँ ना. क्वेश्चन ये है ना, वन मॉलिक्यूल सर, टू वन मॉलिक्यूल में वन मॉलिक्यूल थ्री में ना, तो 106 में टू रहेगा ना. हाँ क्या बोल रहे थे? वन मॉलिक्यूल 53 में है, तो टू मॉलिक्यूल 106, 53 प्लस 53. चले अब मेरी बात जरा सुनो, अब मेरी बात बहुत ध्यान से सुनो. अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ 106 ग्राम ऑफ सोडियम कार्बोनेट कंटेनिंग 6.022 × 10⁰³ मॉलिक्यूल, क्या ये सही है? क्या ये सही है? अगर मैं यहाँ पे एमयू देता बेटा, मैं यहाँ पे एमयू देता, तब आप कहते हाँ टू या वन या जो भी आप देते. मैं एक एटम का नहीं पूछ रहा, मैं ग्राम यहाँ पे लिख रहा हूँ. मैंने ग्राम ग्राम मॉलिक्यूलर मास मीन्स व्हाट ऑफ द वन मोल. ग्राम मॉलिक्यूलर मास मीन्स व्हाट? मास ऑफ वन मोल. और वन मोल में कितने मॉलिक्यूल्स आ सकते हैं? 6.022 × 10⁰³. और जो इसका ग्राम में मॉलिक्यूलर मास आता है वो किसके इक्वल होता है? वन मोल के मास के इक्वल. वन मोल में कितने मॉलिक्यूल आएंगे? 6.022 × 10⁰³. तो बेटा इसका जो मॉलिक्यूलर मास आया 106 ग्राम, इस 106 ग्राम में कितने सोडियम कार्बोनेट के मॉलिक्यूल होंगे? 6.022 × 10⁰³ मॉलिक्यूल्स होंगे. इज इट क्लियर? यस सर. यस सर. आर एस मोल कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ रहा है? ये क्या बता रहा हूं मैं? Yes. मैंने आंसर मोल में ही बोला था, आपने मॉलिक्यूल पूछा था. अच्छा ठीक है, तो मॉलिक क्वेश्चन तो मॉलिक्यूल ही पूछ रहा है ना बेटा. हाँ देखो, अब यहाँ पे हम लोग मॉलिक्यूल निकालेंगे. देयरफॉर 53 ग्राम ऑफ सोडियम कार्बोनेट कंटेनिंग, आ गया ना आपको आंसर? कितने मॉलिक्यूल्स होंगे यहाँ पे? तो वी विल राइट हियर 6.022 × 10⁰³ अपॉन 106 × 53. एम आई राइट? यस सर. राइट ना? इसको यहाँ पे 1/2 कर सकते हैं, डायरेक्टली इसको 0.5 से मल्टीप्लाई कर सकते हैं. यू विल गेट द आंसर. इज इट क्लियर? यस सर. बेटा इस ये दो लाइन में किसी को डाउट है अभी तक? ये क्लियर करना बहुत जरूरी है, नहीं तो आप फिर फंस जाओगे मोल कॉन्सेप्ट में आगे के न्यूमेरिकल्स में. ये बेटा क्वेश्चन में नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स ऑफ ऑक्सीजन पूछा है ना. मॉलिक्यूल्स एंड एटम्स इन ऑक्सीजन ऑफ ऑक्सीजन. हाँ ठीक है, चलेगा. तो वहां पे ऑक्सीजन का फाइंड आउट करते हैं. नो प्रॉब्लम, ऑक्सीजन का फाइंड आउट कर लेते हैं. इसलिए देखो, अब देखो 106 में कितने मॉलिक्यूल्स है इसके? ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल्स फाइंड आउट करो. 1.5 × 10⁰. पहले यहाँ पे देख लो, यहाँ पे टोटल इसके टोटल मॉलिक्यूल्स कितने आ गए? सोडियम कार्बोनेट के टोटल मॉलिक्यूल्स कितने आ गए? इसको हमने कट कर दिया, तो यहाँ पे टोटल मॉलिक्यूल्स कितने आ जाएंगे? आई होप इट विल गेट दिस 3.011 × 10⁰³. ये इतने में समझ में आ गया? यहाँ पे इजी हो जाएगा कैलकुलेशन आपका. ठीक है, ये आ गया इसका टोटल मॉलिक्यूल था सोडियम कार्बोनेट Na2CO3 मॉलिक्यूल्स. देखो ना आप, इजी कर लो पहले, इसलिए पहले मैंने इसको फाइंड आउट किया. अब यहाँ पे ऑक्सीजन फाइंड आउट करते हैं. तो देख रहे हो ना, एक मॉलिक्यूल में कितने हैं? 3 है ना, राइट? हाँ सर. तो कितने एटम्स हो जाएंगे यहाँ पे? इसको मल्टीप्लाई कर देंगे 3 से. देयरफॉर नंबर ऑफ ऑक्सीजन
एटम्स इन ग्राम ऑफ Na2CO3 इज इक्वल टू 3 × 3.011 × 10⁻²³। ये आपका कैलकुलेशन पढ़ा जाएगा, राइट? समझ में आया क्या? 9.033 × 10⁻²³, क्लियर है? यस सर। ऑल ऑफ यू अंडरस्टूड? यस सर। यस सर। मुझे आंसर आया तो सेम है लेकिन लिखा अलग है, मतलब 1.5 × 6.022 × 10⁻²³। ठीक है नो इशू, चलेगा। बट ये कॉन्सेप्ट समझ में आया ना? अभी कुछ किसी को कंफ्यूजन है यहाँ पे? नहीं ना? चलिए एक क्वेश्चन यहाँ से, ठीक से फिर से देखो इसी से रिलेटेड, तभी आपका कॉन्सेप्ट ज्यादा क्लियर होगा जितने आप क्वेश्चन सॉल्व करोगे। एकदम प्यारा सा क्वेश्चन है यहाँ पे, कैलकुलेट मॉलिक्यूलर वेट ऑफ सुक्रोज C12H22O11, इसी को हम कहते हैं शुगर। जरा फाइंड आउट करो, तो कैलकुलेट नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स, सॉरी मॉलिक्यूलर वेट ऑफ सुक्रोज। अब इसी में इंडिविजुअल किसी भी एटम का नंबर ऑफ एटम्स पूछ सकता है, कार्बन हाइड्रोजन या फिर ऑक्सीजन। तो पहले मॉलिक्यूलर वेट फाइंड आउट करो बेटा, कितना हो रहा है इसका? 342। ठीक है, कार्बन का मास ले लेंगे यहाँ पे, राइट, हाइड्रोजन का लेंगे और ऑक्सीजन का। तो यहाँ पे कार्बन का कितना होता है? 12। कितने कार्बन है? 12। तो 12 × 12 प्लस हाइड्रोजन इज व्हाट? 1 × 22 प्लस यहाँ पे कितने? 11 ऑक्सीजन, 11 × 16। ये पूरा आप ऐड करो तो कितना आ रहा है बेटा? 342 आता है, राइट है? ये कितना हो गया? तो अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ कि 342 ग्राम ऑफ शुगर कंटेनिंग कितने मॉलिक्यूल्स होंगे इसमें? 6.022 × 10⁻²³ मॉलिक्यूल्स। ये आपको बहुत ध्यान रखना है कि जो मॉलिक्यूलर मास होता है उसमें टोटल मॉलिक्यूल्स कितने आएंगे? 6.022 × 10⁻²³, दैट इज द मोल। क्लियर है? या इसी को मैं पूछूं, इसी को मैं पूछता हूं, मास ऑफ वन मोल ऑफ शुगर कितना होगा? 342 ग्राम पर मोल, यही लिखते हैं ना? आपको चीजें समझ में आ रही है बेटा? वन मोल का मास क्या हो गया इसका? जो मॉलिक्यूलर मास होता है दैट इज द वन मोल का मास। वन मोल में कितने मॉलिक्यूल्स होंगे? 6.022 × 10⁻²। एंड दिस इज अवोगाड्रोस नंबर। इज इट क्लियर? यस सर। आ रही चीजें समझ? अगर इसी में मैं पूछता हूं कि कितने एटम्स ऑफ ऑक्सीजन होंगे, देन कितने एटम्स ऑफ ऑक्सीजन? तो 6.022 × 10⁻²³ × 11 कर देंगे, तो ऑक्सीजन का एटम आ जाएगा 22 करेंगे, तो हाइड्रोजन का एटम आएगा 12 करेंगे, तो कार्बन का एटम आ जाएगा। ठीक है बेटा? यस सर। ओके चलिए, अब इसके बाद मैं आपको बताने वाला हूं, दैट इज कॉल्ड व्हाट? एवरेज एटॉमिक मास, या फिर कह सकते हैं एवरेज एटॉमिक मास कैसे होता है, कैसे फाइंड आउट करते हैं उसके बारे में। शायद बताया था मैंने आपको लास्ट टाइम, ठीक है, बताया होगा। अब यहाँ पे एक जरा सा अवोगाड्रो हाइपोथेसिस देखते हैं, उसके बाद मैं आपको बात करता हूँ आगे, ठीक है? दिस इज व्हाट अवोगाड्रो
अभी मैं सबको एक साथ इंक्लूड करता हूं, जरा ध्यान देना यहाँ पे। हाइपोथेसिस, सी दिस, अवोगैड्रोस हाइपोथेसिस क्या है? तो यहां पे इसका हाइपोथेसिस है कि इक्वल वॉल्यूम वॉल्यूम ऑफ ऑल गैसेस, बहुत इंपॉर्टेंट है, हैव इक्वल नंबर ऑफ मॉलिक्यूल, राइट? मैं एटम की बात नहीं करो, इक्वल वॉल्यूम ऑफ ऑल गैसेस हैव इक्वल नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स एट सेम टेम्परेचर एंड प्रेशर, राइट? एसटीपी, स्टैंडर्ड टेम्परेचर एंड एटीपी, एसटीपी कंडीशन क्या होता है? दैट इज व्हाट एसटीपी, स्टैंडर्ड टेम्परेचर एंड प्रेशर। हाँ, तो टेम्परेचर कितना होता है बेटा यहाँ पे? STP का कंडीशन क्या होता है? टेम्परेचर इज इक्वल टू व्हाट? 0 डिग्री सेल्सियस, दैट विल बी व्हाट? 273 केल्विन, सॉरी, प्रेशर 1 एटमॉस्फेरिक प्रेशर 760 mmHg के इक्वल होता है। ओके, एंड वॉल्यूम ऑफ वन मोल ऑफ गैस एट एसटीपी इज फाउंड टू बी 22.4 लीटर, ठीक है? इसे हम लोग डीएम क्यूब भी कह सकते हैं, ठीक है? विच इज नोन एज मोलार वॉल्यूम। मोलार वॉल्यूम, अब जरा देखना यहां पे बेटा क्या बताया मैंने यहाँ पे। अकॉर्डिंग टू द अवोगैड्रोस हाइपोथेसिस, एक्सपेरिमेंटली ये प्रूफ हुआ बाद में, कैसे हुआ? इक्वल वॉल्यूम ऑफ ऑल गैसेस हैव इक्वल मॉलिक्यूल एट एसटीपी, सेम टेम्परेचर एंड प्रेशर। अगर टेम्परेचर और प्रेशर ये है तो कोई भी गैस आप ले लो, कोई भी गैसेस मॉलिक्यूल ले लो, उसका वॉल्यूम कितना होगा? 22.4 लीटर, राइट? वन मोल, मेरी बात ध्यान से सुनो, वन मोल ऑफ गैस एट एसटीपी इज फाउंड टू बी एक्सपेरिमेंटली इक्वल टू 22.4 लीटर, विच इज नोन एज व्हाट? मोलार वॉल्यूम। अब सुनो, अगर मैंने वन मोल H2 गैस ले लिया, वन मोल मैंने N2 गैस लिया, वन मोल मैंने CH4 गैस ले लिया, मैंने वन मोल हीलियम गैस ले लिया मैंने, ठीक है? सारे गैसेस कितने बेटा? वन मोल। तो वॉल्यूम इसका कितना हो जाएगा? 22.4 लीटर। इसका भी वॉल्यूम कितना होगा? 22.4 लीटर। इसका भी वॉल्यूम कितना होगा? 22.4 लीटर। इसका भी वॉल्यूम वही होगा, 22.4 लीटर एट एसटीपी। तो कोई भी गैस लो, वन मोल लो, अगर एसटीपी कंडीशन है तो उसका वॉल्यूम कितना होगा? 22.4 लीटर। समझ में आ रही मेरी बात? और वन मोल का वॉल्यूम है, इसीलिए इसको बोलते हैं मोलार वॉल्यूम, दैट इज कॉल्ड व्हाट? मोलार वॉल्यूम। क्लियर है? यस सर। क्लियर है? अब चलिए, तो यहां पे वॉल्यूम हो गया, मोल हो गया और मास हो गया, तीनों चीज को मैं एक साथ इंक्लूड करता हूं। और देखो,
कैसे वहां पे चीजें आपको समझ में आती है, तीनों चीजों को मैं एक साथ इंक्लूड करने जा रहा हूं अभी। हाँ, तो जरा सा ध्यान से एक बार मैं पूरा रिवाइज कर देता हूँ दो मिनट में, फिर आपको चीजों को मैं एक्सप्लेन करता हूँ। देखो, मैंने यहाँ पे बताया बेटा कि ग्राम मॉलिकुलर मास मीन्स व्हाट, मास ऑफ वन मोल। ग्राम मॉलिकुलर मास मीन्स व्हाट, मास ऑफ वन मोल। और वन मोल का मास क्या होता है, उसके मॉलिकुलर मास के इक्वल होता है। लाइक दैट ऑक्सीजन दैट इज व्हाट O2। O2 का मास कितना हो गया 32 ग्राम। ये बात समझ में आ गई राइट। और इसी O2 का वन मोल का अगर मैं वॉल्यूम देखूंगा यहाँ पे तो कितना हो जाएगा, अगर मैंने ले लिया वन मोल ऑफ O2 गैस तो इसका वॉल्यूम कितना हो जाएगा 22.4 लीटर राइट है। अब इनको मैं इंक्लूड करता हूं, देखो कैसे, बहुत ध्यान से देखना है यहाँ पे। मैंने यहाँ पे ले लिया गैस यस मॉलिक्यूल, या इसको मैं लिखता हूं सब्सटेंस। कैसी सब्सटेंस ले लिया गैस, यहां पे लिख रहा हूं बेटा मैं नंबर ऑफ मोल, ठीक है, नंबर ऑफ मोल्स ले लिया, यहां पे ले लिया मास, वेट किसमें लिया हूं मैं, ग्राम में, ठीक है, यहां पे ले लिया मैंने वॉल्यूम, वॉल्यूम में किसमें लिया मैंने, लीटर में, और यहां पे ले रहा हूं नंबर ऑफ पार्टिकल्स। मैं पार्टिकल वर्ड यूज कर रहा हूं, इट मींस व्हाट, दैट कैन बी एटम और मॉलिक्यूल्स और आयन, ठीक है, क्लियर हो रही चीजें, इतनी ये चीजें क्लियर हो गई। अब देखिए मैं यहाँ पे गैसेस ले रहा हूँ, कौन कौन से गैसेस ले रहा हूँ जरा देखो, यहाँ पे क्या मैं लेने जा रहा हूँ यहाँ पे, सी दिस, जैसे मैंने ले लिया यहाँ पे बेटा हाइड्रोजन गैस। देखो अभी नेक्स्ट 2 मिनट्स में आपके सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे। यहाँ पे ले लिया मैंने ऑक्सीजन गैस, यहाँ पे ले लिया मैंने नाइट्रोजन, यहाँ पे ले लिया मैंने मीथेन, यहाँ पे ले लिया मैंने हीलियम या फिर आर्गन ले लिया, कोई भी हीलियम, ये नोबेल गैसेस हैं, ठीक है, चलिए यहां तक ले लेते हैं। एक काम मैं ये करता हूं कि सबके नंबर ऑफ मोल में 1 लेता हूं, इसका नंबर ऑफ मोल कितना ले लिया मैंने 1, इसका नंबर ऑफ मोल मैंने कितना ले लिया 1, इसका नंबर ऑफ मोल मैंने कितना ले लिया 1, नंबर ऑफ मोल कितना ले लिया 1, नंबर ऑफ मोल कितना ले लिया 1। तो आप मुझे बताओ बेटा यहां पे इसका मास कितना होगा, ये ऐड करेंगे वही तो ग्राम में आएगा ना, एक हाइड्रोजन का 1 होता है तो 2 हाइड्रोजन का कितना हो गया 2 ग्राम। क्या आ रहा है समझ में आपको? यस सर। बेटा इसका कितना हो गया मास, एक ऑक्सीजन का 16 तो 2 का 32 ग्राम, वेरी गुड। इसका कितना हो जाएगा बेटा, एक नाइट्रोजन का 14 तो 2 नाइट्रोजन कितने हो गए 28 ग्राम, वेरी गुड, ठीक है। One minute, some obstruction is here. Wait. Yes, now it is clear. Okay. So, यहाँ पे इसका मास कितना हो जाएगा बेटा? कार्बन का कितना होता है 12 और एक हाइड्रोजन का 1 तो 4 का 4 तो 12 प्लस 4 कितना हो गया यहाँ पे 16 ग्राम और हीलियम का कितना होता है बेटा यहाँ पे 4 ग्राम क्योंकि मोनो एटॉमिक होता है ये। क्या इतनी बात समझ में आ गई सबको? ये तो सिंपल पार्ट हो गया। अब जरा देखो यहाँ पे बेटा इसका वॉल्यूम कितना होगा, मैंने बोला ना मोल का वॉल्यूम कितना होगा 22.4 लीटर। यस, इसका भी वॉल्यूम हो गया कितना 22.4 लीटर, इसका भी वॉल्यूम हो गया 22.4, इसका भी वॉल्यूम हो गया कितना 22.4 और इसका भी वॉल्यूम कितना हो गया 22.4। क्या बात समझ में आई आपको? Yes, क्योंकि नंबर ऑफ मोल सेम है ना, वन मोल का वॉल्यूम कितना होता है 22.4 एट द एसटीपी फॉर एवरी गैसेस।
अब मेरी मुझे बात बताओ आप कि यहां पे इसका नंबर ऑफ पार्टिकल कितना होगा, वन मोल में कितने मॉलिक्यूल्स आते हैं, 6.022 × 10⁻², और इतने ही मॉलिक्यूल इसमें भी आएंगे 6.022 × 10⁻², इसमें भी आएंगे 6.022 × 10⁻², और इसमें भी आएगा 6.022 × 10⁻², और इसमें भी आएगा 6.022 × 10⁻²। ये सारे कैसे हो गए यहाँ पे, ये क्या हो गया बेटा, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स हो गए इसमें, राइट है ना, ये भी कितने हो गए मॉलिक्यूल्स हो गया, ये भी कितने हो गए मॉलिक्यूल्स हो गए, ये भी कितना हो गया मॉलिक्यूल्स हो गया, और ये कितने हो गए एटम्स हो गए, क्योंकि यहाँ पे मोनो एटॉमिक है, ये मॉलिक्यूल के फॉर्म में नहीं है। क्या क्लियर हो गई कॉन्सेप्ट, कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ बेटा यहाँ पे इतना? यस सर। तो कोई भी गैस आप ले लो, कोई भी गैसेस मॉलिक्यूल आप लोगे, वन मोल अगर ले लिया आपने वन मोल, तो उसके नंबर ऑफ पार्टिकल्स कितने, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स कितने हो जाएंगे, 6.022 × 10⁻², दिस इज इक्वल टू द अवोगाड्रोस नंबर, and its volume is what, 22.4 liter, and its mass is what, its molecular mass in gram. Is it clear? Yes. अब जरा मेरी बात को समझो, अब मेरी बात को समझो, इसी को मैं और अच्छे से बताऊंगा आपको, जरा से देखो यहाँ पे, पहले मेरी बात समझो मैं क्या बताने जा रहा हूं। अब अगर मैं यहां से यहां जा रहा हूं, बहुत प्यारा सा कंक्लूजन है, जरा देखो यहाँ पे, मैं क्या कर रहा हूं, लेफ्ट टू राइट जा रहा हूं, लेफ्ट टू राइट जाने पे मल्टीप्लाई करना होगा। अब बोलोगे ये क्या है, मैं सिंपल सा लॉजिक आपको बताता हूं, अभी दो मिनट रुक जाओ। और अगर यहां से यहां पे आ रहा हूं तो क्या करना पड़ेगा, डिवाइड करना पड़ेगा, कैसे, सपोज बेटा यहां पे अगर मुझे पूछ रहा है क्वेश्चन, एकदम प्यारा सा क्वेश्चन देखो यहाँ पे, मैं बोल रहा हूं कि व्हाट इज द मास ऑफ टू मोल ऑफ हाइड्रोजन, व्हाट इज द मॉलिक्यूलर मास ऑफ, व्हाट इज द मास ऑफ द टू मोल ऑफ हाइड्रोजन, टू मोल का मास कितना होगा, तब क्या करोगे, 2 × 2 करोगे ना, इज इट राइट, आर यू गेटिंग माय पॉइंट, ऑल ऑफ यू हियर मी। देखो बेटा मैं क्या पूछ रहा हूं यहाँ पे, वन मोल का मास दिया है, टू मोल का मास पूछ रहा है, तो हम लोग क्या कर रहे हैं, लेफ्ट टू राइट जा रहे हैं, मतलब मल्टीप्लाई करेंगे ना, टू से, वन मोल का मास 2 ग्राम, तो टू मोल का मास कितना हो गया, 2 × 2। अगर यहाँ पे पूछ रहा है वन मोल का वॉल्यूम 22.4 है, तो 0.5 मोल का वॉल्यूम कितना होगा, व्हाट विल डू हियर, 0.5 × 22.4, इज इट राइट, यस सर। अगर मैं यहां पे पूछ रहा हूं, अगर यहां पे पूछ रहा हूं कि 0.5 मोल का, बाप रे, अगर मैं यहां पे पूछ रहा हूं 0.5 मोल का नंबर ऑफ 0.5 मोल में नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स कितने होंगे, तो 6.022 × 10⁻², यही तो करेंगे ना, आपको मेरी बात समझ में आई क्या? हाँ चलो, अब यहां पे मैं पूछता हूं, अगर मैं पूछ रहा हूं व्हाट इज द नंबर ऑफ मोल ऑफ 44.8 लीटर ऑफ हाइड्रोजन गैस, माय क्वेश्चन, What is the number of mole of 44.8 liter of hydrogen? Tell me fast. 2 mole. Yes, what we'll do here? 44.8 divided by 22.4. Are you getting my point? यहां से यहां गया तो मैं क्या कर रहा हूं? Division कर रहा हूं ना? और यहां से यहां पे गया तो मैं क्या कर रहा हूं? Multiplication कर रहा हूं. Is it clear? Yes. चलिए. ये नोट डाउन करो, इसी को मैं एक ट्रायंगल डायग्राम से भी और अच्छे से एक्सप्लेन करता हूं, और तीन फॉर्मूला आपको इंपॉर्टेंट देता हूं, थ्री फॉर्मूला है विच इज मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट, ठीक है, चलिए ये नोट डाउन करो पहले आप, फर्स्ट यू नोट डाउन दिस थिंग्स, डन सर।
सबको चीजें समझ में आ रही है? ऑल ऑफ यू रिप्लाई मी, सुचिता, जस, दीपेश, क्लेयर, अजीत, अभिनव, एवरीवन इज गेटिंग? हाँ यस सर, वेरी गुड, वेरी गुड बेटा. हैव नोटेड? यस सर. चलिए इसी को मैं ट्रायंगल डायग्राम से बता देता हूँ, शायद आपका हुआ होगा, कुछ लोग नए हैं तो उनका नहीं हुआ होगा, उनके लिए मैं बता देता हूँ. ठीक है, देखें यहाँ पे, देखो इफ आई एम टेकिंग हियर नंबर ऑफ मोल, हाँ यहाँ पे मैं मोल ले लिया, मोल, ठीक है, मोल, ठीक है, और इसी मोल को मैं रिलेट करने जा रहा हूं किससे, यहां पे ले रहा हूं मैं वॉल्यूम, वॉल्यूम एट एचटीपी, ठीक है, यहां पे ले लिया वॉल्यूम एट एचटीपी, यहां पे ले लिया नंबर ऑफ पार्टिकल्स, मैं पार्टिकल वर्ड यूज कर रहा हूं, मतलब एटम और मॉलिक्यूल्स होते हैं, और बेटा यहां पे ले लिया मैंने मास, ठीक है, ये चीजें हो गई. अब जरा देखो यहाँ पे, अगर मोल को, मोल से वॉल्यूम हमें कैलकुलेट करना है, इफ आई वांट टू फाइंड आउट द मोल टू वॉल्यूम, तो क्या करना पड़ेगा, नंबर ऑफ मोल दिया है हमें, वॉल्यूम फाइंड आउट करना है, तो मल्टीप्लाई करना पड़ेगा यहाँ पे, किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा अपने को, इंटू 22.4 लीटर, इज इट क्लियर, बट इफ हियर वॉल्यूम इज गिवन एंड वी हैव टू फाइंड आउट द नंबर ऑफ मोल, देन व्हाट विल डू हियर, डिवाइड, यस, सो वी हैव टू डिवाइड बाय व्हाट, 22.4 लीटर. यहां पे देखते हैं नंबर ऑफ पार्टिकल्स की बात करते हैं, तो व्हाट विल डू हियर, सी इफ नंबर ऑफ मोल इज गिवन एंड वी हैव टू फाइंड आउट द नंबर ऑफ पार्टिकल्स, देन व्हाट विल डू हियर, देन वी हैव टू मल्टीप्लाई बाय Avogadro's number, and you know that this symbol, this is what Na, it means what, 6.022 into 10^23, and if number of particle is given here, then we have to divide, divided by Na, yes, Avogadro's number, this is called what, Avogadro's number, and that value is what, 6.022 into 10^23, aur yehi agar yahan pe dekhte beta, yahan pe kya ho jayega, chaliye agar mole diya hai aur yahan pe mass find out karna hai, then what we'll do here, multiply by RMS, yes, अगर मोल दिया है यहाँ पे फाइंड आउट करना है मास, तो व्हाट विल डू हियर, मल्टीप्लाई बाय मॉलिक्यूलर वेट या एटॉमिक वेट, हाँ मॉलिक्यूलर वेट और मल्टीप्लाई बाय एटॉमिक वेट, जो दिया है जिसके हिसाब से फाइंड आउट करना है, एटम दिया तो एटॉमिक वेट, मॉलिक्यूलर दिया तो मॉलिक्यूलर वेट, राइट है, और इसका अपोजिट यहाँ पे
if mass is given here and find out the number of mole, then what we'll do here? Divide. Divided by molecular weight or divided by atomic weight. ये हो गया कहानी. Y diagram. This is called what? Y diagram. या ट्रायंगल डायग्राम एक दूसरे से रिलेटेड है. तो क्या है बेटा, यहां से एक चीज आपको क्लियर हो रही है, यहां से एक चीज क्लियर हो रही है आपको कि हम यहाँ पे एक फॉर्मूला फाइंड आउट कर सकते हैं. जैसे यहाँ पे देखो, मैं यहाँ पे करता हूँ. देखो ना, यहाँ पे सिंपल सा फॉर्मूला, मैं तीन फॉर्मूला लिखता हूँ, उसी को आप सिक्स में कन्वर्ट कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है. पहला फॉर्मूला देखो, फर्स्ट फॉर्मूला, नंबर ऑफ मोल इज इक्वल टू, मैं मास से कोरिलेट करता हूं. अगर सपोज मास दिया है बेटा और नंबर ऑफ मोल फाइंड आउट करना है, तो क्या करते हैं हम लोग, जो मास दिया है उस मास को मॉलिक्यूलर मास से क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं. तो हम लिख सकते हैं यहां पे गिवन मास of substance upon molecular mass. क्या ये क्लियर हुआ आपको? सेकेंड फॉर्मूला देखो, नंबर ऑफ मोल इज इक्वल टू वॉल्यूम से कोरिलेट करते हैं. तो क्या लिख सकते हैं वॉल्यूम के फॉर्म में, कैसे लिख सकते हैं, गिवन वॉल्यूम लीटर अपॉन 22.4 लीटर. ये भी राइट है, जो वॉल्यूम दिया है उसको 22.4 लीटर से डिवाइड कर देंगे, देन वी गेट द नंबर ऑफ मोल. तीसरा फॉर्मूला यहां पे निकल के आता है, नंबर ऑफ मोल इज इक्वल टू विथ रिस्पेक्ट टू पार्टिकल्स. सो व्हाट वी राइट हियर, वी राइट हियर गिवेन नंबर ऑफ पार्टिकल्स upon Na. Na is nothing but this is what, 6.022 into 10 raised to 23. Is it clear beta? All of you understood this part? Simple formula aa gaya, sabka ek dusre se correlation aa gaya aapko? Yes sir. Sure? Yes sir. Kisi ko koi confusion abhi tak? Nahi. क्वेश्चन पूछ सकता हूं मैं इससे रिलेटेड? हाँ सर. हाँ, क्योंकि मेन मजा तो क्वेश्चन में ही आएगा. चलिए एकदम सिंपल क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं, देखते हैं आप कितना कर पाते हो, क्या करते हो. ठीक है, फिर उसको ट्विस्ट करूंगा मैं. चलिए एक छोटा सा क्वेश्चन है. Have you noted this? Note down कर लो इसको अच्छे से, बहुत important formula है, तो आप note down कर लो, फिर आगे चलते हैं. Very good बेटा, चलिए आगे चलते हैं. सुनो, यहां पे क्वेश्चन है, फाइव पॉइंट सिक्स लीटर ऑफ अ गैस at STP have a weight of 8 grams.
then what would be the molecular weight of that gas? That gas. ठीक है, चलिए फाइंड आउट करिए, कर पाएंगे आप? ट्राई कीजिए। 32 ग्राम। बाकी लोग फाइंड आउट करो। मैं आपको भेजा हूँ, दिख रहा? हाँ मैं देखता हूँ, एक मिनट। यस, फिर देखिए मैं बताता हूँ आपको। जरा देखो कैसे आपको फाइंड आउट करना है। आपको मॉलिकुलर वेट निकालना है, और क्या दिया बेटा यहाँ पे? ये दिया पे वॉल्यूम दिया इसका और वेट दिया इसका। ठीक है सर, मिल गया। मिल गया, वेरी गुड। कितना मिला? 2 क्या? मॉलिकुलर वेट 2 मॉलिकुलर वेट, मॉलिकुलर वेट 2 मिला। कैसे बेटा, कैसे फाइंड आउट किया? 2 कैसे मिलेगा? चलिए देखिए सर, 5.6 को 22.4 से पहले डिवाइड करने का, फिर बाद में उसका आंसर 0.25 है, तो फिर उसको वो नंबर ऑफ मोल्स हो गया, फिर वेट ऑफ सब्सटेंस और वेट ऑफ फॉर्मूला, फिर वेट ऑफ फॉर्मूला आपने 8 ग्राम दिया है, तो 0.25 को 8 से मल्टीप्लाई किया। चलिए देखते हैं, मैं भी देखता हूँ, देखो कैसे कैसे सोल्यूशन कैसे निकालते हैं। सही है, हमें क्या पूछ रहा है? मॉलिकुलर वेट। तो हमारा फॉर्मूला क्या होता है? नंबर ऑफ मोल इज इक्वल टू गिवन मास अपॉन मॉलिकुलर वेट, यही है ना, गिवन मास अपॉन मॉलिकुलर वेट। ठीक है, अच्छा तो मॉलिकुलर वेट इक्वल टू क्या हो जाएगा? गिवन मास अपॉन नंबर ऑफ मोल। इतनी बात तो क्लियर हो गई सबको?
राइट. अच्छा नंबर ऑफ मोल इक्वल टू क्या होगा, विथ रिस्पेक्ट टू वॉल्यूम क्या हो जाएगा, आपको पता है ना, गिवन वॉल्यूम अपॉन 22.4 यही होगा. इसको सब्स्टिट्यूट कर देते हैं तो देयरफॉर क्या हो जाएगा, गिवन मास अपॉन गिवन वॉल्यूम अपॉन 22.4 हुआ ना बेटा. राइट है, 22 पॉइंट को ऊपर ले लेंगे हम लोग तो फाइनली क्या आ गया फॉर्मूला, मॉलिकुलर वेट इज इक्वल टू गिवन मास अपॉन गिवन वॉल्यूम इनटू 22.4. सब्स्टिट्यूट करो वैल्यू, 8 अपॉन 5.6 इंटू 22.4. सॉल्व करो इसको, ये कितना आ जाएगा, 4 आ जाएगा शायद. देन विल वी गेट व्हाट, 32 ग्राम पर मोल. द आंसर इज व्हाट, मॉलिकुलर वेट जो होगा हमेशा कितना होगा, ग्राम पर मोल. सो इज इक्वल टू 32 ग्राम पर मोल. क्या समझ में आया सबको ये? हाँ सर. All of you got it? Sir, can you scroll up 1 second? I forgot to write the question. Oh sure. Ye lo. Abhi write it. Chalo. Yes, beta, bolo. Done, sir. Okay, okay. ठीक है. चलिए आगे चलते हैं, एक और क्वेश्चन देता हूँ मैं पहले सर, जैसे सब लोग ट्राई करो इसको, देखो कैसे आते हैं यहाँ पे कैलकुलेशन. ऑल ऑफ यू पार्टिसिपेट, हाँ आप लोग फाइंड आउट कर रहे हो कि नहीं, जानवी क्लेयर प्रत्युष प्रत्युष. हाँ सर. आप लेट ज्वाइन किए क्या? हाँ सर. क्यों सर, वो मैसेज मेरे को आया नहीं था आपके ग्रुप में, तो हो ना बेटा ग्रुप में तो डाला था मैसेज ना मैंने. हाँ ग्रुप में था लेकिन मेरे को मैसेज नहीं आया था. हाँ ग्रुप में डाला तो मैसेज आना चाहिए ना, आपने देखा नहीं. ग्लिच हो जाएगा सर. अच्छा ठीक है ठीक है, नो नो प्रॉब्लम. ठीक है टाइम टेबल एक बार ध्यान से देख लिया करो ना, उसके अकॉर्डिंगली आप ज्वाइन किया करो. क्लियर, आपको समझ में आ रहा है बेटा? यस सर. कैलकुलेशन करो, जरा पार्टिसिपेट करो, आंसर करो. हाँ सुचिता ट्राई इट एंड गिव द आंसर. हाँ अभिनव, ऑल ऑफ यू जस्ट ट्राई एंड गिव द आंसर. रॉन्ग है राइट है उससे मतलब नहीं, आप दे दो आंसर कब से कम, पार्टिसिपेट करो. हाँ चलिए देखिए क्वेश्चन कैसे है यहाँ पे. 6.02 × 10^22 मॉलिक्यूल molecules of a substance have 0.4 gram weight. Calculate molecular weight of that compound.
चलिए कैलकुलेट करिए आप। फिर से वही फॉर्मूला लगाते हैं, मॉलिक्यूलर वेट इज इक्वल टू क्या होता है यहाँ पे, वेट इन ग्राम या गिवेन। गिवन मास, हाँ कंफ्यूज मत होना, मैं सारी चीजें लिख देता हूँ एक साथ, अपॉन नंबर ऑफ मोल्स, यही तो होता है, अपॉन नंबर ऑफ मोल। तो क्या हो जाएगा यहाँ पे, वैल्यू रख देते हैं डायरेक्टली, सब्स्टिट्यूट करते हैं। सुनो ना, पहले नंबर ऑफ मोल फाइंड आउट कर लेते हैं हम लोग ना, दैट विल बी इजी ना। तो नंबर ऑफ मोल इज इक्वल टू व्हाट, नंबर ऑफ मोल विथ रिस्पेक्ट टू पार्टिकल, क्या फॉर्मूला बताया था मैंने यहाँ पे, पार्टिकल के रिस्पेक्ट में क्या, गिवन नंबर ऑफ पार्टिकल अपॉन एवोगाड्रो नंबर, यही तो बताया मैंने। यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या दिया है, नंबर ऑफ पार्टिकल, तो नंबर ऑफ पार्टिकल वी राइट हियर गिवन नंबर ऑफ पार्टिकल्स अपॉन एवोगाड्रो नंबर एन ए। सो व्हाट विल गेट हियर, here we get the 6.02 into 10 raised to 22 upon 6.022 into 10 raised to 23, is it clear, kitna aayega yahan pe, minus 10 raised to minus 1, ha matlab 0.1 na, ha ye aayega na, 0.1 aa gaya mole, theek hai। अच्छा 0.1 आ गया, तो यहाँ पे हम लोग सब्स्टिट्यूट कर सकते हैं, देयरफोर मॉलिक्यूलर वेट इज इक्वल टू गिवन मास अपॉन नंबर ऑफ मोल। गिवन मास कितना है 0.4, नंबर ऑफ मोल कितना है 0.1, इज इक्वल टू कितना आ गया बेटा 4 ग्राम पर मोल, इज इट क्लियर। Yes, sir. आ रही समझ में सबको, yes, sir. Very good. चलिए अब क्वेश्चन को थोड़ा सा मैं ट्विस्ट करने जा रहा हूँ, हाँ थोड़ा सा क्वेश्चन को मैं क्या करूंगा अभी, ट्विस्ट करूंगा। हाँ चलिए देखिए, एक क्वेश्चन यहाँ पे ट्विस्टेड क्वेश्चन, थोड़ा सा ट्विस्ट करता हूँ। क्वेश्चन है 2 ग्राम
मिक्सचर ऑफ ओ टू एंड ओ थ्री हैव वॉल्यूम ऑफ वन टू जीरो जीरो एम एल एट एस टी पी कैलकुलेट द वेट ओ टू इन द मिक्सचर इन दैट मिक्सचर बताइए कैसे कैलकुलेट करेंगे जरा सोचो 2 ग्राम मिक्सचर ऑफ O2 एंड O3 है उसका वॉल्यूम ये है एट एस टी पी कैलकुलेट द वेट ऑफ O2 इन दैट मिक्सचर 2 ग्राम ऑक्सीजन एंड ओजोन का मिक्सचर है उसका वॉल्यूम है 1200 ml एट एस टी पी तो कैलकुलेट द वेट ऑफ ऑक्सीजन इन दैट मिक्सचर है ना थोड़ा सा ट्विस्टेड चलिए ट्राई कीजिए राइट चैट में डाला देखिए बेटा कैसे करेंगे इस टाइप के क्वेश्चन को पहले यहां पे ले लेते हैं सपोज वेट ऑफ O2 is equal to x gram जो पूछा मैंने x gram उसको कंसिडर कर लिया तो वेट ऑफ O3 क्या आ जाएगा देखो टोटल वेट कितना है 2 ग्राम है उसमें से मैंने ऑक्सीजन x कंसिडर कर लिया तो ओजोन कितना आ जाएगा 2 माइनस x ग्राम ठीक है ना बेटा अब देखो देयरफॉर नंबर ऑफ मोल्स ऑफ O2 प्लस मोल्स ऑफ O3 इज इक्वल टू टोटल वॉल्यूम इन लीटर अपॉन 22.4 यही तो होगा तो इक्वल टू क्या आ जाएगा बेटा यहाँ पे देखो नंबर ऑफ मोल इसका कितना हो जाएगा नंबर ऑफ मोल कैसे निकालते हैं मास अपॉन समझो ना इसको एक्स अपॉन 32 प्लस मास अपॉन नंबर ऑफ मोल ऑफ ऑक्सीजन कितना हो गया मास अपॉन मोलार मास इसका कितना हो जाएगा 2 माइनस एक्स अपॉन ओजोन का कितना आता है 48 इज इक्वल टू कितना आएगा 1200 अपॉन 22,456 ऐसा आ गया और 1200 को हम लोग लीटर में कन्वर्ट कर लेंगे ना बेटा इसको ml को लीटर में कन्वर्ट कर लेंगे ठीक है तो क्या आ जाएगा अभी यहाँ पे देखो इसको कैलकुलेट करता हूँ 3x प्लस 4 माइनस 2x अपॉन 96 इज इक्वल टू 3 बाय 56 क्लियर है अब यहाँ पे कैसे करेंगे हम लोग x प्लस 4 इज इक्वल टू
थ्री बाई 56 इंटू 96, इसको ऊपर ले लिया, इज इक्वल टू क्या आ जाएगा 36 बाई 7, और x इज इक्वल टू क्या हो जाएगा बेटा यहाँ पे 8 बाई 7 ग्राम, चेक कर लो। तो आप एक कंसीडर करके मिक्सचर का निकालना है, मिक्सचर का ऐसा दिया होगा तो ऐसे आपको कैलकुलेट करना पड़ेगा, ठीक है। सर एक और बार बताओ ना। हाँ देखो बेटा, पहले हमने क्या कर लिया कि मिक्सचर दिया है ना यहाँ पे क्वेश्चन में, आपको मिक्सचर दिया है, ध्यान से समझो मैं कैसे बता रहा हूँ, थोड़े से ट्विस्टेड क्वेश्चन है। क्या है मिक्सचर देखो, यहाँ पे 2 ग्राम लिया है मिक्सचर, किसका, ओ टू का एंड ओ थ्री का, दोनों मिक्स है इसमें, और उसका वॉल्यूम ये है 1200 ml, इसको लीटर में कर लेंगे तो डिवाइड बाई 1000 हो जाएगा ना, तो 1.2 लीटर आ जाएगा, राइट है, यही आएगा ना। Yes, आपको चीज समझ में आ रही है, 1.2 लीटर आ गया, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं यहाँ पे क्या करना है आपको। अब यहाँ पे हमें पूछ रहा है कि वेट ऑफ ऑक्सीजन कितना होगा मिक्सचर में, कैसे कैलकुलेट करेंगे वेट ऑफ ऑक्सीजन कितना होगा। तो देखो हमने मान लिया कि ऑक्सीजन का वेट कितना है, x ग्राम है, और ओजोन का कितना हो गया, टोटल मास अगर 2 है, ऑक्सीजन को x कंसीडर कर लिया तो ओजोन कितना आ गया 2 - x ग्राम आ गया। अब नंबर ऑफ मोल ऑफ ऑक्सीजन, नंबर ऑफ मोल ऑफ ओजोन इज इक्वल टू टोटल वॉल्यूम अपॉन, यही तो होगा ना, देखो टोटल नंबर ऑफ मोल, हम इसको कह सकते हैं टोटल नंबर ऑफ मोल, दैट विल बी व्हाट, टोटल नंबर ऑफ मोल, टोटल नंबर ऑफ मोल, ठीक है, इक्वल टू व्हाट, नंबर ऑफ मोल ऑफ ऑक्सीजन, नंबर ऑफ मोल ऑफ ओजोन इक्वल टू व्हाट, टोटल वॉल्यूम अपॉन 22.4, तो ये कितना है 1.2 / 22.4, क्या राइट है, क्या राइट है, ठीक है। Yes, sir. इसी को हम लोग करेंगे ना, यही तो करेंगे, तो इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे 33/56 आ जाएगा ये। अच्छा इसका नंबर ऑफ मोल ऑफ ऑक्सीजन कितना आ गया, मास अपॉन मोलार मास, मास कितना x, मोलार मास कितना 32, मोल ऑफ ओजोन कितना आ जाएगा, मास अपॉन मोलार मास 2 - x / 42, ये समझ में आ रहा है ना, टोटल मास नंबर ऑफ मोल निकाला ना मैंने यहाँ पे, एंड दैट इज इक्वल टू दिस मच। अब इसी को सॉल्व करना है, बट यहाँ पे x की वैल्यू बस लेना है, इसका एलसीएम ले लिया 96 आ गया, यहाँ पे आ गया कितना 3x, और यहाँ पे 4 - 2x इक्वल टू 36/56, 96 को यहाँ पे ले लिया, मल्टीप्लाई हो गया, सिंपल आ गया यहाँ पे, क्लियर है, x की वैल्यू आ जाएगा, x की वैल्यू ही तो वेट है ना उसका। हाँ बेटा समझ में आया, चलिए वेरी गुड। अब चलो तो आज इतना ही, अभी देखो यहाँ पे कुछ होमवर्क मैं देता हूँ आपको, वो देखते हैं हम लोग, हाँ अभी रिकॉर्ड करता हूँ होमवर्क।